क्या यहाँ इतने ही थे? ये तो आसान था। बाप रे, इन पर कितने बाल हैं। इनका हम क्या करें, ये तो बहुत सारे हैं। वेनम टेरेंटुला का शेल बहुत ही हार्ड होता है। हाँ, तो इन स्पाइडर्स को खा सकते हैं? क्या तुम लोगों का हो गया? सुई को भी प्यू प्यू करना है। अंकल फिल ने इस बार अकेले ही तबाही मचा दी, हम कभी और मचाएंगे। ठीक है। तुम कितने प्यारे हो सुई। ओ जरा रुक जाओ। देखो, मुझे तो ऐसा लगता है कि तुम मुझ में और सुई में भेदभाव रखते हो। नहीं, तुम अच्छे से जानते हो कि मैं तुम्हारी हर बात मानता हूँ। मैं हर रोज तुम्हारी पसंद का खाना भी बनाता हूँ, पता है ना? तुम अपनी पसंद का मीट खाते हो, ना कि वेजिटेबल्स। हमेशा अपने बारे में ही सोचते रहते हो। ठीक है, फिर आज हम तुम्हारी पसंद का खाना खाएंगे। मैं चुपचाप खा लूंगा। मैं तुम्हें दिन भर साथ लेकर भागता रहा हूँ। शुक्र मनाओ कि तुम एक लेजेंडरी मॉन्स्टर पर राइड कर पाते हो। हाँ हाँ, चलो पहले इन्हें स्टोर करके रखते हैं। आगे चलकर ये हमारे बहुत काम आ सकते हैं। ये हो गया। ठीक है, तो अब बताओ कि आज हम क्या खाएं? अरे ये सब तो काफी नहीं है। ठीक है, तो चलो ग्योजा बनाते हैं। ग्योजा? और वो क्या होता है? बस देखते जाओ और मजे लो। ठीक है, दिखाओ। मास्टर जल्दी करो, जल्दी करो। ठीक है, चलो ऑनलाइन ग्रोसरी देखते हैं। हमें डम्पलिंग्स बनाने के थोड़े सामान की जरूरत पड़ेगी। इस स्किल से हमेशा फायदा ही हुआ है। ओह, यहाँ पर वाग्यू मीट भी है। सुई को भी देखना है। मैं आज कोई भी फालतू चीज नहीं मंगवाने वाला, सिर्फ काम की चीज मंगवाऊंगा। चलो खाना बनाना शुरू करते हैं, ठीक है? सबसे पहले सब्जियां काटेंगे। अब हम मीट को एक बोल में रखेंगे, उसमें डालेंगे जिंजर और गार्लिक पेस्ट, उससे टेस्ट और बढ़ जाता है। फिर डालेंगे सोया सॉस, चिकन सूप स्टॉक और साथ ही साके, सेसमे ऑयल, सॉल्ट और पेपर। मैं कच्चा मीट टेस्ट नहीं करना चाहता, इसलिए मुझे इसे ठीक से मिक्स करना होगा। और अब तब तक मिक्स करना है जब तक कि ये पूरी तरह से स्टिकी ना हो जाए। और अब इसमें हम डालेंगे सॉल्टेड कैबेज और चाइव्स और इन्हें फिर से अच्छी तरह मिक्स करेंगे। तैयार हो गया क्या? जल्दी करो, मुझे भूख लगी है। अरे ये अभी बना नहीं है, अभी तो काम शुरू हुआ है। इसे रैप करने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन इस तरह रैप करने से ये बहुत अच्छे से बेक होते हैं। मास्टर ये तो शानदार है। ओ, अच्छा ऐसा क्या? तुम ट्राई करना चाहोगे? हाँ बिल्कुल। अब इसे इस तरह से अच्छे से फिल करो डाल दीजिए। और फिर ठीक से पिंच करके फोल्ड्स बनाओ। फोल्ड्स बनाओ। ये वाला थोड़ा अलग है। तुमने इसे कुछ ज्यादा ही फिल कर दिया है। ध्यान रखना, अगले वाले में कम फिलिंग करनी है। हाँ ठीक है। मुझे लगता है कि इतने काफी होंगे। अब हम इन्हें पैन में रखकर मीडियम फ्लेम पर कुक करेंगे। एक बार इनमें अच्छे से कलर आने पर फ्लावर और पानी को मिक्स करके इसमें डालेंगे और फिर ढक देंगे। फिर जब पानी उबलने की आवाज आने लगे तो हम इसमें फिर से सेसमे ऑयल डालेंगे, बस थोड़ा सा। और फिर उसके बाद लो, हाँ, टेस्टी ग्योजा पूरी तरह से तैयार है। ऑर्क जनरल वेल सीजन्ड ग्योजा। मैंने इनमें बहुत अच्छे से सीजनिंग की है, तो इसका टेस्ट बहुत अच्छा होना चाहिए। वैसे तो मैं इसे विनेगर, चिली और सोया सॉस के साथ खाता हूँ। गर्म है पर टेस्टी है। इसका टेक्सचर बहुत ही कमाल का है। सिर्फ टेक्सचर ही नहीं, इसका स्वाद भी लाजवाब है। ये तो कमाल का बना है। ये क्रिस्पी है और मीट भी बहुत अच्छा लग रहा है। मुझे और चाहिए। ये क्रिस्पी है और फिलिंग बहुत अच्छी लग रही है।
मुझे और चाहिए। मुझे पता था तुम ऐसा ही कहोगे, इसलिए मैंने और बनाने शुरू भी कर दिए। बस थोड़ी देर रुको, तैयार होने ही वाले हैं। खाना खाकर मजा आ गया। हाँ मास्टर, ये टेस्टी था। ठीक है, तो फिर अब मैं भी टेस्ट करके देखता हूँ। ग्योजा और बियर साथ में मस्त लगते हैं। एक पिक्सी ड्रैगन